ये बच्चा बहुत बड़ा है। ये इतना बड़ा है कि इसके कपड़े बुनने के लिए 50-60 नौकर रखना पड़ता है और इसको सुलाने के लिए अलग से जादूगर रखना पड़ता है। बच्चा थोड़ा सा बड़ा होते ही पढ़ने के लिए स्कूल जाता है, पर स्कूल बहुत छोटा था इसलिए इसको बाहर ही बैठना पड़ता है। जय हिंद दोस्तों। ये पढ़ने लिखने में बहुत तेज है। ये फटाक से सवाल का जवाब दे देता है, लेकिन इसके जवाब से टीचर स्कूल से छुट्टी होते ही सब बच्चे नहाने भागते हैं। तो ये भी नहाने के लिए दौड़ता है, लेकिन इसके लिए तालाब का पानी कम पड़ जाता है। दूसरे बच्चे इसके ऊपर चढ़कर छलांग लगाते हैं। मौसम तो ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा है। क्रिसमस में सभी बच्चों को छोटा छोटा गिफ्ट मिलता है, पर इसका गिफ्ट तो 4 लोग मिलके लाते हैं, जो कि एक कुल्हाड़ी था। फिर ये कुल्हाड़ी लेके ये बड़ा बच्चा बहुत सारा पेड़ काटकर पूरे गांव में बहुत सारे घर बना देता है। गजब। फिर ये बच्चा से आदमी बन जाता है। ये बादलों को फूंक कर उड़ा देता है और ये पेड़ इस तरह काटता है। थैंक यू। एक दिन ये बर्फीले पहाड़ों की तरफ चला गया था, तभी वहाँ इसे कुछ दिखा। ढूंढने पर एक बाहुबली सांड मिला जो बर्फ से जम गया था। तो उसको आग से पिघला दिया। सांड जागते ही दोनों में दोस्ती हो जाती है और दोनों साथ साथ काम करने लगते हैं। लेकिन जंगल काटने से जमीनें सूख जाती हैं, तो ये दोनों मिलके पानी ढूंढने चला जाता है। फिर सांड को टेढ़े मेढ़े नदी से बांधकर तो साला सांड पूरा नदी को सीधा कर देता है। तभी एक दिन शहर से एक आदमी ने नई टेक्नोलॉजी वाला पेड़ काटने का मशीन लाया। ये देख, असली असली। तो ये बड़ा आदमी तुम खुद देखो। इसको पकड़ के ये क्या तमाशा लगा रखा है तूने? तू मुझे गलत मत बोल। इस चिल का एक अंडा लुढ़क कर गिर जाता है और टहनियों से होकर इन पक्षियों के नीचे से गुजरता है। लेकिन ये पक्षी कुछ और समझ के इसे अब ये अंडा लुढ़कते लुढ़कते चूहे के नीचे आ जाता है। तो चूहा ओ भाई ये क्या है? हट से जाकर साइंस की किताब में देखता है कि क्या चूहे भी अंडे देते हैं। उसमें लिखा था नहीं। चिल का बच्चा इतना प्यारा था कि चूहा उसे नहला धुला के पैंट पहना के घुमाने ले जाता है। अब ऐसे ही रोज करने लगा। फिर चिल बहुत बड़ा हो जाता है। एक दिन चूहा किताब में देखता कि चिल क्या खाता है, तो उसमें लिखा था चूहा, जिसे देखकर चूहा भाग जाता। अब चूहा चिल के डर से तलवार लेके सोने लगा। इधर चिल नींद में ही इसका पैर चाकू काटा लेके चूहा डर की मारे बहुत सारा चाय पी जाता। फिर किताब पढ़ने लगता। लेकिन ये चिल उसे नींद का दवा पिला के ब्रेड में डाल के खाने लगता कि तभी उसे चूहे का प्यार याद आ जाता, तो उसे छोड़ देता और रोने लगता। लो लॉलीपॉप खाओ। ये कैसा लॉलीपॉप है? और एक बार खा कर तो देखो, मजा आ जाएगा। ला ये देखे तनी टेस्ट करके। इसमें जहर उहर नहीं ना मिलाए हैं? कुछ नहीं मिलाए हैं बोक्का, तुम खाओ ना। चलिए ठीक है। कौन सी हुआ रे? इसका टेस्ट कुछ ठीक नहीं लग रहा है। लगता है कुछ गड़बड़ है। अरे कुछ गड़बड़ नहीं है। चबा जाओ पूरा चबा जाओ जल्दी। ठीक है। अरे खट्टा खट्टा काहे लग रहा है? ससुर के नाती लॉलीपॉप बोल के नींबू खिला दिया। अजीब तमाशा, बाहर जाना नहीं देते मुझे। घर में पोटी करो तो कहते हैं स्मेल आ रही है। खुद तो जैसे गुलाब की पत्तियां फेंकते हो। जिंदगी अजाब बनाई हुई है इन्होंने मेरी। ये मुझे खाना ना देता मालिक, तो अब तक ये